2022 में समाजवादी सरकार बनाएंगे, हर घर में लाल हरा झंडा लहराएंगे, हाईवे और गलियों में साइकिल चलाएंगे। हम सब इस बार अखिलेश यादव को लाएंगे, अखिलेश यादव को लाएंगे, अखिलेश यादव को लाएंगे, अखिलेश यादव को लाएंगे, अखिलेश यादव को लाएंगे। काम बोलता है भाई, काम बोलता है, पूरी यूपी में अखिलेश का नाम बोलता है। ना करते हैं जाति वाद का भेदभाव, यहाँ हर जाति के लोगों में काफी एकता है। अपनी एकता की मजबूती सबको दिखाएंगे, हर पोलिंग बूथ में हम साइकिल चलाएंगे। इस बार पूरी उम्मीद है हमें, समाजवादी पार्टी का हम जश्न मनाएंगे। जो कि ये थे वादे पूरे करके दिखाए, पूरी यूपी में देखो काम है कराए, हाईवे बनाए, एक्सप्रेस